नमस्कार साथियों। तो फर्स्ट शिफ्ट की टाइपिंग स्टार्ट हो चुकी है और हम यहाँ पे दो बड़ी बातें देखने वाले हैं आज की। तो वीडियो पूरा देखें और जो लोग वीडियो को डिसलाइक कर रहे हैं तो मेरी उनसे सलाह ये भी रहेगी कि वो कृपया वीडियो को देख लें, क्योंकि जो डिसलाइक लोग करते हैं वो वीडियो देखते ही नहीं, ओपन करेंगे डिसलाइक करके बस चले जाएंगे। ऐसा यहाँ पे डेटा शो कर रहा है और ये वही लोग हैं जो हमें जो है सोचते हैं कि इनका जो है यूट्यूब चैनल बंद कर दिया जाए, और ये किसी और चैनल से बिलोंग करते हैं या फिर ये उन चैनलों वालों से जुड़े हुए हैं और उनके कहने के अनुसार हमारे चैनल पे ऐसा कर रहे हैं। तो अगर वीडियो पूरा देखेंगे तो डिसलाइक करने का कोई सवाल ही नहीं होता। मैं कोई गलत जानकारियाँ नहीं आपको दे रहा हूँ, सही जानकारी दे रहा हूँ। तो डिसलाइक करने का क्या मतलब होता है, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है। तो आइए शुरू करते हैं अपना वीडियो। फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुका है और 29 जून की टाइपिंग है। यहाँ पे लाइव अपडेट देखने वाले कितने प्रतिशत शामिल होंगे, फुल रिव्यू देखेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बता दें, यूपी SSSC जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग का छठा दिन है। 23, 24, 25, 26, 28, 29 तारीख है। आज 27 को हॉलीडे था, संडे था। और आज एक हैंडीकेप शामिल हो रहा है और जिसका एक हाथ बहुत ही उसको बिल्कुल विकलांग नहीं कहेंगे, मगर उसमें जो है बहुत दुबला पतला है और उसमें काम नहीं होता है। उससे हल्का फुल्का जोर लग सकता है उससे, मगर कोई खास फ़ायदा उससे नहीं होता। तो एक यहाँ से टाइपिंग करता है और उनका नाम है सुधीर जी, सुधीर गौड़ नाम है इनका। और इनका एक हाथ ही काम करता है और इनकी स्पीड घर पे 28-30 निकल रही है और ये मझधार में है। देखिए क्या होता है। आप लोग दुआएं कीजिएगा कि इनकी टाइपिंग निकल जाए और इनको भी नौकरी मिल सके। और एक अगली बात जो हो जाती है वो बहुत ही महत्वपूर्ण बात होती है, उसके बारे में यहाँ हम देखने वाले हैं। एक पर्सन है जिनका नाम है सम्राट। इनके साथ आज क्या हुआ, बहुत ही बुरा हुआ इनके साथ। इनके पास सम्राट नाम की आईडी है, उसमें जो टा की जगह पे ता लिखा हुआ है, सम्राट। अब जैसे यहाँ पे है सम्राट, ठीक है। तो सम्राट इंग्लिश में इनका जो है सम्राट है और हिंदी में सम्राट यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो इनको इस वजह से बाहर कर दिया गया है। आईडी मैच की गई, आईडी मिसमैच निकली, तो कुछ स्पेलिंग का ई या कुछ यहाँ पे कुछ और भी कुछ ऐसा मैटर भी दिक्कत आ रही है कि जगह पे ई है, ऐसा कुछ यहाँ पे है। तो इनको इसलिए बाहर निकाल दिया गया है और इनकी टाइपिंग अब मझधार में है, होगी या नहीं होगी, क्योंकि इनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। और केवल क्या हुआ कि सम्राट में ऐसे जैसे इंग्लिश का हम वर्ड देखें, सम्राट ऐसे होता है, मगर यहाँ पे इनके साथ क्या हुआ, सम्राट ऐसा यहाँ पे लिखा हुआ है। एक ही जगह पे यू लिखा है, ठीक है, और टी की जगह पे हिंदी में ता है। दो गलतियाँ हैं इनके आईडी प्रूफ में और आधार कार्ड में ऐसी गलती है, तो इसलिए इनको बाहर कर दिया गया है। और हम आप सबको बताना चाहेंगे, जो अभी खुशबू जी आई हैं, खुशबू जी बहुत दूर से आई हैं और इनका टाइपिंग होना है और ये अपनी फादर के साथ आई हुई हैं और ये गोरखपुर से आई हैं और इनका देखते हैं कैसी टाइपिंग होती है
और दुआ कीजिएगा इन लोगों की टाइपिंग निकल जाए। और ये लोग हमारे बहुत पुराने फॉलोवर हैं, तो ज़रूरी भी है कि लोगों की टाइपिंग निकले और जिससे लोगों में हौसला अफजाई हो और अच्छे लेवल पे आप लोगों को अच्छी नौकरी मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम शामिल करेंगे कितने अभ्यर्थी शामिल हुए, कितने फेल, कितने पास, और भी बहुत सी जानकारियाँ जो आपके लिए ज़रूरी हैं। तो बिना देर किए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।